बॉक्स के अंदर HP का नया लैपटॉप खोलने के लिए रेडी है भाई। वो ये एक्चुअल लैपटॉप है, इसके साथ और भी कुछ चीजें आती हैं। एक 65 वॉट काफी स्टैंडर्ड सा चार्जर या 3 पॉइंट प्लग लग जाता है, जो पेट में से डालोगे तो पेट से भी चार्ज जाता है। ये L टाइप का एक कनेक्टर। ये है HP का नया पवेलियन 15-EG2002TU। देखो तुम्हारे मैथ्स में कितने नंबर आए थे? देने ही जाता है डर के मारे। फेल जरूर था बट नंबर से डरता नहीं हूँ मैं। वेरी फियरलेस। इसकी बिल्ड मेरे को काफी हद तक एक थोड़ा ऐसे स्मार्ट ऐसे प्रोफेशनल वाले लैपटॉप नहीं होते उसके वाली फील देती है। मतलब ऑफिस खेला जाएगा भाई। पीछे की साइड पे काफी सारे छेद बना रखे हैं, हवा पास होती है ना, पीछे से हवा पास करना बेटर रहता है। ये क्या बात करता है?